पुराने से पुरानी सर्दी, खांसी, कफ के लिए दादी नानी का ये नुस्खा, बस अदरक और शहद से। सबसे पहले अदरक को छोटे टुकड़ों में काट के मिक्सर में डाल दें। फिर उसमें थोड़ा पानी डाल के उसे अच्छी तरह से पीस लें। इस तरह से उसकी पेस्ट बना लेनी है। फिर छन्नी से छान के उसका पूरा पानी निचोड़ लेना है। अदरक की रस तैयार है। अब हमें इसमें 2 बड़े चम्मच शहद के मिक्स करने हैं। बस यही है हमारी दादी नानी का नुस्खा। इसे हमें दिन में 1 बार 3 चम्मच पूरे हफ्ते भर पीना है। छाती में जमे हुए कफ और खांसी से राहत मिलेगी।